रामपुर सिटी मजिस्ट्रेट के माध्यम से हमने जो ज्ञापन दिया है वो देवी देवताओं का जो अपमान हो रहा है, उनके पोस्टर लगे हुए पटाखे मार्केट में बेचे जा रहे हैं। इस दिवाली पर कहीं भी अगर देवी देवताओं के लगे पोस्टर पटाखे बिकते हैं तो उनको नहीं बिकने दिया जाएगा। राष्ट्रीय योगी सेना गौरक्षा प्रकोष्ठ इस विषय पर आंदोलन करेगी, कहीं भी मार्केट में पटाखे नहीं बिकने देगी।